ये लड़के लाते हैं मेरे पास आईफोन के कुछ पुर्जे, पर फोन की इतनी बुरी हालत की किसने? इस लड़के के बड़े भाई ने। पर फोन तोड़ने की वजह जानकर आप हैरान हो जाओगे। सबसे पहले तो चलो इस फोन को बनाकर देखते हैं, क्या ये फोन बन भी पाएगा? लास्ट तक देखो, पता लग जाएगा। सबसे पहले तो मार्केट से सामान ले आया और जो नहीं मिला उसको मैंने ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया, और ऑर्डर करके सिर्फ मैंने मिडिल ही मंगवाया था। मैंने लड़के से पूछा इन सबके पैसे कौन देगा, क्योंकि मुझे इस बात का डर था कि कहेंगे कि भैया मैंने आपको सब्सक्राइब किया है और देखना आपको इस वीडियो से बहुत ज्यादा सब्सक्राइबर आएंगे। पर अगर सच में सब्सक्राइबर आए तो मैं इसका फोन फ्री में बनाऊंगा। फाइनली मैंने इसका फोन बना दिया। मैंने लड़के से पूछा भैया फोन टूटा कैसे? कहता